أن أكون عالما فالعلم ميراث النبي بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. دوسری ہے ختم نبوت مکانی. ایک حدیث ہے اور قرآن میں اشارہ ہے, اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن, زمین سات ہیں. اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا یہ قول ہے کہ ہر زمین میں مخلوق ہیں, تمہارے آدم کی طرح آدم ہیں, تمہارے نوح کی طرح نوح ہیں, تمہارے ابراہیم کی طرح ابراہیم ہیں, تمہارے عیسیٰ کی طرح عیسیٰ ہیں, اور تمہارے محمد کی طرح محمد ہیں. اب تو خاتم النبیین سات ہو گئے, جب ہر زمین میں محمد ہیں, جو محمد ہو خاتم النبیین ہیں, تو خاتم النبیین سات ہو گئے. حضرت نانوتوی نے اپنی اس کتاب میں یہ کہا کہ ان سات نم زمینوں میں سب سے افضل اور اشرف یہ زمین ہے, ان چھ زمینوں میں جو وہی جاتی ہے وہ اس زمین کو ٹچ کر کے جاتی ہے. جیسے پاور ہاؤس سے بجلی آتی ہے تو ڈی پی میں آ کر جمع ہوگی, پھر وہاں سے آگے سپلائی ہوگی. تو اللہ کے یہاں سے جو وہی ساتوں زمینوں میں آتی ہے وہ اس زمین پر آ کر آگے بڑھتی ہے. لہذا اس زمین کا جو خاتم النبیین ہے وہ اصل ہے, اور اس کے فیض سے باقی چھ زمینوں میں جو خاتم النبیین ہے وہ خاتم النبیین بنے. لہذا اصلی خاتم النبیین ہمارے حضور ہیں. یہ ہے ختم نبوت مکانی, سات زمینیں سات مکان, ان میں اصل خاتم النبیین اس زمین کے جو محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فدا ہو آباؤنا و امہاتنا, سب سے اصل خاتم النبیین یہ, اور انہی کی برکت سے وہ سب خاتم النبیین. اور تیسری ختم نبوت ہے رتبی, رتبہ کے معنی مرتبہ. اس کی بڑی لمبی تفصیل ہے, وقت نہیں, مختصر طریقے پر یوں سمجھو, یہ جو روشنی کمرے میں ہے, یہاں جو روشنی ہے یہ اس میں سے آ رہی ہے, اس میں سے روشنی ہے وہ فلا پاور ہاؤس سے آ رہی ہے, وہاں روشنی ہے الیکٹریسٹی جو کارخانہ وہاں سے آ رہی ہے, یہ روشنی ہوتی ہوتی اینڈ آ گیا کہ اس کارخانے میں بجلی بنتی ہے اور وہاں سے آگے بڑھتی ہے. صبح آدھی زمین پر دھوپ آئے گی, زمین روشن ہو جائے گی. زمین روشن نہیں ہے, اگر زمین روشن ہوتی تو اب کیوں روشن نہیں ہے؟ زمین پر روشنی دھوپ سے آتی, وہ سورج سے آتی. اور یہ جو چاند کھل رہا ہے, چاند بھی روشن نہیں ہے, ہماری زمین جیسی زمین ہے چاند, اس میں جو چاندنی جو آ رہی اس میں وہ سورج کا اس پر فوکس پڑتا ہے, جیسے زمین پر فوکس پڑتا ہے سورج کا اس پر فوکس پڑتا ہے. اور یہ بے شمار سٹارز تارے جو ہیں ان کی کیا حقیقت ہے, اللہ جانے کیا حقیقت. ہو سکتا ہے وہ بھی زمین کے ہماری زمین کی طرح کی زمینیں ہوں اور سورج کا اس پر فوکس پڑ رہا ہو, یہ بھی ہو سکتا ہے. اور سائنس دان یہ کہتے ہیں کہ مختلف زمانوں میں سورج میں سے شرارے اڑے ہیں چھوٹے بڑے, اور وہ شرارے تارے بن گئے ہیں. تو اگر یہ شرارے انگیٹھی جلا تو پھٹ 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 اندر سے شرارے اڑتے ہیں, ایسے سورج میں سے شرارے اڑے ہیں اور چھوٹے بڑے ٹکڑے الگ ہو کر یہ اسٹار سے بن گئے ہیں. اگر ایسا ہے تو ابھی تمام تاروں میں روشنی سورج سے آئی, وہ سورج کے پارٹس سے حصے ہیں. تو روشنی کا سلسلہ کہاں رکا؟ سورج پر. تو وہ آخری کڑی ہے, یہ میں نے ایک دو مثالیں دی. اسی طریقے پر ایک جملہ استعمال کر رہا ہوں, اسے آپ سمجھیں گے نہیں, بغیر سمجھے سن لو. حضرت نے فرمایا کہ جو بھی چیز کسی وصف کے ساتھ موصوف بالارض ہے تو اس کا سلسلہ کسی نہ کسی موصوف بالذات پر اٹھے گا. نبوت کے ساتھ انسان جو متصف ہوتا ہے تو موصوف بالارض ہے. ہمارے نیچر میں نبوت نہیں ہے, اللہ نبوت بخشے تو نبی بنتا ہے. تو جتنے انبیاء نبوت کے ساتھ متصف ہوئے ہیں ان کا سلسلہ کسی موصوف بالذات پر رکے گا,
यानी जिसका वस्फ नबुवत खाना ज्यादा है, असली है, किसी और से परतो और फैज नहीं आया, ऐसे वस्फ नबुवत के साथ मुत्तसिब बिज़ात मेरे आका। और बाकी तमाम अंबिया हुजूर की बरकत से नबी बने, सबको जो नबुवत का वस्फ पहुंचा है तो हुजूर से पहुंचा है। आज करोड़ों बत्तियां जल रही हैं तो कारखाने की बरकत से जल रही है। तो सारे अंबिया इनको जो नबुवतें मिली हैं वो हुजूर के फैज से मिली हैं, लिहाजा फैजान नबुवत का आखिरी मरतबा हुजूर है। तो जब हुजूर ही से सबको नबुवत मिली है तो सारे अंबिया हुजूर के रूहानी बेटे हुए या नहीं हुए? जब उम्मत को ईमान मिला है हुजूर के बरकत से तो उम्मत हुजूर के रूहानी बेटे हुए। तो सारे नबियों को नबुवत मिली हुजूर की बरकत से तो सारे नबी हुजूर के औलाद हुए या नहीं हुए? रूहानी औलाद हुए या नहीं हुए? और सारे अंबिया की उम्मत है, उनकी औलाद है रूहानी, तो सारी गुजिश्ता सारी उम्मतों के दादा हुजूर हुए या नहीं हुए? सोचो, पिछली आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक जितनी उम्मतें हैं उन सबके हुजूर दादा हैं, अपनी उम्मत के अब्बा हैं और उनके दादा हैं। सारे अंबिया हुजूर के रूहानी बेटे हैं और उनकी उम्मतें उनके अब्बा वो अंबिया हैं, तो उनकी उम्मतें हुजूर के पोते हैं। तो मेरे भाइयों, जिस हस्ती के आसमान के तारों के बकदर रूहानी बेटे हों और इतने ही रूहानी पोते हों, अगर उसके 2, 4, 10 बेटे जिस्मानी न हो तो क्या फर्क पड़ता है? तो क्या बुराई की बात है? अगर किसी के अगर जिस्मानी बेटे होते 2, 4, 10, 15 होते और कितने होते, वो नहीं हुए, और इतने रूहानी बेटे और इतने रूहानी पोते अल्लाह ने जिसको दिए हैं उसके लिए क्या फर्क पड़ता है? फिर एक सवाल पैदा होगा, अगर कोई फर्क नहीं पड़ता मगर अगर दोनों हाथों में लड्डू हो तो क्या रह जाए? रूहानी भी बेटे हो जिस्मानी भी हो, हम हैं अल्हम्दुलिल्लाह 10-12 लड़के भी हैं और बेशुमार शागिर्द भी हैं, दोनों हाथों में लड्डू हो तो क्या हारे जे? हुजूर के इतने बेटे इतने पोते भी हों और 2, 4, 10 बेटे भी हों, हकीकी जिस्मानी बेटे भी हों, ये दोनों बातें जमा हो तो क्या हारे जे? जवाब ये कि कोई हरज नहीं है। वकान अल्लाह बिकुल्ले शैइन अलीमा, अल्लाह हर चीज को खूब जानने वाले होते हैं। अब तुम वहीं रहो, स्टॉप, आगे मत बढ़ो। अब जो तुम सवाल कर रहे हो ये अल्लाह की हिकमत में दखल देना है कि अगर अल्लाह ऐसा करते, अल्लाह करते जो करते हो जो मुनासिब समझते हो करते हैं, तुम कौन होते हो अल्लाह मियां को मशवरा देने वाले? स्टॉप कर दिया, यही रुको, आगे बढ़ने की इजाजत नहीं। वकान अल्लाह बिकुल्ले शैइन अलीमा, अल्लाह ताला हर चीज को बेहतर जानते हैं। कुरान में एक आयत है कि अल्लाह ताला ने अपने बंदों को किसी को बेटा और बेटी दोनों दिए, किसी को सिर्फ बेटे दिए, किसी को सिर्फ बेटियां दी, किसी को मांझ रखा। वकान अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीरा, अल्लाह हर चीज पर कादिर है। अब वो कहे मुझे बांझ क्यों रखा, वो कहे मुझे सिर्फ बेटे क्यों दिए, वो कहे मुझे सिर्फ बेटी क्यों दी, वो कहे कि इसको दोनों क्यों दिए, तुम कौन होते बीच में बोलने वाले? वो बोलता है कि हमें दाढ़ी क्यों दी, औरतों को क्यों नहीं दी? औरतें कहें कि हमें क्यों दाढ़ी नहीं दिया, मर्दों को क्यों दी? अरे तुम कौन बोलने वाले होते? अल्लाह अपनी मखलूक को जिस तरह चाहे, भैंस कहती है मुझे 4 पैर क्यों दिए, मुझे 2 पैर क्यों नहीं दिए, इंसान कहता मुझे 4 पैर क्यों नहीं दिए, अरे तुम कौन बोलने वाले होते हो? अल्लाह ने कन खजूरों को 44 पैर दे दिए और सांप को 1 भी पैर नहीं दिया। अल्लाह की हिकमतें हैं, वो जाने उसमें इंसान को दखल देने का क्या हक है। लिहाजा कहा अब स्टॉप हो जाओ, अब आगे अल्लाह की कुदरत में तुम दखल नहीं दे सकते। वकान अल्लाह बिकुल्ले शैइन अलीमा, अल्लाह हर चीज को खूब जानने वाले हैं, उन्होंने जो हिकमत और मसले से चाहा वो किया। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام. یا الہ العالمین ہماری حسنات کو قبول فرما, میرے مولا ہمارے علم میں برکت عطا فرما, یا اللہ ہم کو دین کا صحیح فہم عطا فرما, یا اللہ علوم قرآن و سنت سے ہمیں مالا مال فرما, یا اللہ اس ملک کے مسلمانوں کی حفاظت فرما, یا اللہ ساری دنیا کے مسلمانوں کی حفاظت فرما, یا اللہ اسلام کا جھنڈا بلند فرما. اے میرے مولا تمام انسانوں کو تیرے دین حق کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرما. اے میرے مولا ہماری مغفرت فرما, ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما, اور تمام مسلمان مردوں کی اور مسلمان عورتوں کی مغفرت فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله. کیا ہے بھائی؟ لو بھائی کون انگریزی جانتا ہے؟ ترجمہ کر کے سنو. آپ جو جانتا ہے انگریزی, یہ ہے مولانا صاحب یہاں پہ, جو جانتا ہو بتاؤ کیا ہے. لکھا انگریزی میں لیکن بات اردو میں. اچھا نوٹ کے بڑی انگلش میں لکھا تو پھر پڑھ لو نا اردو میں ہے تو. ان کو تو کلیئر بیٹھے ہیں ان کو سوالات ہیں. حرمین نماز ٹی وی کیمرے پر کیسے کیسے دکھائی مرو کا دیکھنا کیسا ہے؟ دیکھنا کیسا ہے؟ دیکھنا کیسا دیکھنا دیکھو بھائی مسئلہ سمجھو, بیٹھ جاؤ. چلو بیٹھ جاؤ. فوٹو حرام ہے, فوٹو حرام ہے, مگر زندہ آدمی کو جیسے دیکھنا جائز ہے, زندہ آدمی کا فوٹو دیکھنا بھی جائز ہے. جب زندہ آدمی کو دیکھنا جائز ہے تو زندہ آدمی کا فوٹو دیکھنا کیوں نہ جائز؟ اور زندہ عورت کو اجنبی عورت کو دیکھنا نہ جائز ہے تو اجنبی عورت کا فوٹو دیکھنا بھی نہ جائز ہے. اپنی ماں بہن ہو زندہ کو دیکھنا جائز ہے, فوٹو دیکھنا بھی جائز ہے. لیکن فوٹو کھینچنا اور بنانا ہر ایک کا حرام. ایک قاعدہ تو یہ سمجھو. دوسرا قاعدہ قرآن کریم میں یہ ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. نیکی کے کاموں میں اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی ہیلپ کرو, اور گناہ کے کاموں میں اور حد سے بڑھنے سرکشی کے کاموں میں ایک دوسرے کی ہیلپ مت کرو. یہ قرآن کریم میں ایک ارشاد ہے. یہاں سے یہ قاعدہ بنائے کہ کسی بھی گناہ کے کام میں ہیلپر بننا یہ ٹھیک نہیں. بس آپ ٹی وی رکھ کر دیکھیں گے, جب ہی تو وہ نماز کا پکچر کھینچ کر کے آپ کو ریلے کر کے آپ تک پہنچائیں گے, اور آپ ٹی وی نہیں رکھیں گے تو کیا فوٹو کھینچ کر پہنچائیں گے. لہذا جہاں تک حرم کی جماعت کا دیکھنے کا مسئلہ ہے, وہاں آپ چھت پر کھڑے ہو کر دیکھیں تو زندوں کو دیکھنا جائز ہے, پکچر بھی دیکھنا جائز ہے. لیکن وہ پکچر کھینچنا اور آپ تک پہنچانا یہ جائز نہیں ہے, اور آپ کا ٹی وی دیکھنا اس میں مدد کرنا ہے. اس کو یاد رکھو. اور سوال ہے کہ تراویح کی نماز میں مسٹیک, امام نے تراویح کی نماز میں مسٹیک کی اور سجدے سہو نہیں کیا اور ایک طرف سلام پھیر لیا, اب دوسری طرف سلام پھیرنے سے پہلے کوئی آدمی لقمہ دے سکتا ہے کہ نہیں؟ دے سکتا ہے, اور لقمہ دینے پر وہ سجدے سہو کر لے, نماز پوری ہو جائے گی. اور دینا چاہیے, لیکن ڈھنگ سے دینا چاہیے. ایک امام صاحب کھڑے ہونے لگے تو مقتدی نے کہا بیٹھنے کا ہے, تو اس کے ساتھی نے کہا آپ نماز میں بولے آپ کی نماز ٹوٹ گئی, اور تیسرا تھا اس نے کہا آپ بھی تو بولے, تو امام صاحب نے کہا الحمدللہ میں نہیں بولا.
मैं लीडरशिप के लिए कोई शादीशुदा औरत दूसरा सिविल मैरिज करे तो कैसा है? क्या फिर पढ़िए? अमेरिकन सिटीजनशिप के लिए कोई शादीशुदा औरत दूसरा सिविल मैरिज करे तो कैसा है? ये हुकूमत से पूछो, ये मसला मुझसे अमेरिकन मसला पूछ रहा था, अमेरिका की गवर्नमेंट से पूछो, मुझसे क्या पूछ रहे हो? चलो ये मसला अमेरिकन गवर्नमेंट से पूछने का है, जब अमेरिका में अमेरिकन गवर्नमेंट का मसला पूछ रहे तो अपनी हुकूमत से पूछो या फिर अपनी पहली बीवी से पूछो। ये कहता है रूह और नफ्स की कैफियत में क्या फर्क है? आदमी और उसकी खूबसूरती और बदसूरती में क्या फर्क है? आदमी और उसकी खूबसूरती या बदसूरती में क्या फर्क है? आप कहेंगे जात है और उसका वस्त है। जैसे मीठा खरबूजा, इसमें एक खरबूजा है और एक मीठा होना उसका वस्त है। इसी तरह से हमारे अंदर एक हकीकत है अल्लाह के हुक्म से, जिसकी वजह से हम जिंदा हैं। उस नफ्स की बुरी कैफियत, बुरी हालत का नाम नफ्स है। हमारे अंदर जो एक चीज है जिसकी वजह से हम जिंदा हैं, कल वो हमारे अंदर नहीं रहेगी, हम मर जाएंगे, उसका नाम है रूह। उस रूह की हालत जो बुरी हालत है बदसूरती, उसका नाम नफ्स है। जी ये मसले भी किसी धार्मिकता से पूछो, ये पूछता है कि शिया मुसलमान है या नहीं है, ये मसले किसी धार्मिकता से पूछो, मुझे नहीं मालूम। मेरा एक मसला छोटा सा, ये हमारे मस्जिद का कैलेंडर में छापा हुआ है कि ईद का मूल जहाँ भी फाइट हो जाए दुनिया का जहाँ के हिस्सा में यहाँ के मजाब में है, जहाँ भी फाइट हो जाए आप जहाँ पे ईद कर सकते हैं, यहाँ के मजाब में है। आप तो बात अगर सुन लेते हैं हमारे मजाब में ऐसा नहीं है, लेकिन ये तो बनाया है अब ये आसानी की है या नहीं, ये तो जिसने छापा उससे पूछो, मुझसे क्यों पूछ रहे? मैं क्या पूछूंगा भाई, किसी जिसने छापा उस मस्जिद वालों से पूछो। ये मसला पूछ रहे हैं कि चांद के मसले में इख्तिलाफ मताले का एतबार है या नहीं, यानी ओरिजिन का डिफरेंट चांद के मसले में मोतबर है या नहीं। तो इस सिलसिले में ये समझ लो, अगर ईस्ट में रियल चांद देखा जाए, बोगस नहीं, अगर ईस्ट में रियल चांद देखा जाए तो वेस्ट में जहां तक तरीके मुजिब से खबर पहुंचेगी उसको माना जाएगा, मानना जरूरी है। और है? और सुनो, और जहां चांद देखा गया वहां से ईस्ट में फा अवे बहुत दूर ममाली के बईदा में वो चांद की खबर नहीं मानी जाएगी, नियर कंट्री में वो खबर मानी जाएगी। नियर कंट्री किसे कहते हैं, फार अवे किसको कहते हैं, उलमा की मुख्तलिफ राय हैं। आज से 45 साल पहले मुरादाबाद में इस मसले में बड़ी मीटिंग हुई थी और उन्होंने 500 माइल तय किए हैं कि 500 माइल तक वो खबर मानी जाएगी, उससे आगे नहीं मानी जाएगी। किसी एक जगह रुयत हुई है तो ईस्ट में ममालिक के करीबा में माना जाएगा, ममालिक के बईदा में नहीं माना जाएगा। और जहां चांद हुआ है उससे वेस्ट में जहां तक भी खबर पहुंचे माना जाएगा, मगर सऊदिया की रुयत नहीं होनी चाहिए, रियल रुयत होनी चाहिए। सऊदिया की रुयत नहीं होनी चाहिए, रियल रुयत होनी चाहिए। सऊदिया की जो रुयत है पूरा अफ्रीका को वो चांद नजर नहीं आता, जो चांद सऊदिया को नजर आता है वो पूरे बर्रे आजम अफ्रीका को नजर नहीं आता, पूरे बर्रे आजम अमेरिका को नजर नहीं आता, जबकि सऊदिया से 2.5 घंटे के बाद सूरज अफ्रीका में गुरू होता है और 8 से लेकर 12 घंटे के बाद अमेरिका में गुरू होता है, फिर यहाँ चांद नजर नहीं आता। लिहाजा सऊदिया की जो रुयत है वो डाउटफुल है, और शरीयत में हदीस में हुक्म है कि डाउटफुल पर मत जाओ, ट्रुथफुल पर अमल करो। लिहाजा इस मसले को छोड़ो, अगर किसी जगह पर रियल हकीकी रुयत हो जाए तो वेस्ट में जहां तक खबर जाएगी उसका मानना जरूरी है।
और ईस्ट में नियर कंट्री में मानना जरूरी है, फार अवे कंट्री में मानना नहीं। मस्जिद में औरतों का जमात नमाज के लिए आने के बारे में क्या मसला है? मुस्तकिल औरतों का जमात से नमाज पढ़ने के लिए मसले मस्जिद में आना शरीयत में पसंदीदा नहीं है। औरतों के लिए अफजल और बेहतर ये है कि वो घरों में नमाज पढ़े। और कभी कभार किसी जरूरत से औरतें मस्जिद में आकर नमाज पढ़ें तो आसमान टूटनी पड़ेगा। अगर कभी कभार किसी जरूरत से औरत अपने बाजार में सब्जी मंडी में शॉपिंग के लिए नमाज का वक्त हुआ, उसका घर है 2 घंटे की ड्राइव पर है, तो कहाँ नमाज पढ़ेगी? ये मस्जिद है, आकर अपने सर नमाज पढ़ो, वजू करके नमाज पढ़ती चली जाएगी। और ऐसी जगहों में मस्जिदों में औरतों के नमाज का लाजमन इंतजाम होना चाहिए। उनका इंट्रेंस अलग हो, उनके वजू गुसल का अलग हो, वो आए अपना पढ़ करके, जमात हो रही जमात से पढ़ के चले जाए, जमात नहीं तो अपना अलग नमाज पढ़ के चली जाए, नमाज कजा करना जायज नहीं। लेकिन 5 नमाजों में औरतों का मस्जिदों में मर्दों की तरह से आकर के नमाजें पढ़ना ये शरीयत में पसंदीदा नहीं है। औरतों के लिए अफजल घर में नमाज पढ़ना। तराज का कोई अलग हुक्म थोड़ी, तरावी तो नफल है। जब फर्ज नमाजों के लिए ये हुक्म है तो तरावी के लिए भी यही हुक्म बदर्जे औला होगा। देखो दुनिया में सब जगह ऐसा हाल नहीं है, मुसलमान कहाँ कहाँ रहते हैं, ऐसी गांव में रहते हैं यहाँ बिजली नहीं है, और हमारी 3 नमाजें अंधेरे में आती। मगरिब पढ़कर अंधेरे में औरत को लौटना है, ईशा में तो आना जाना अंधेरे में है, फजर में आना अंधेरे में है। मौसम एक नहीं है, बरसात भी हो सकती है, सर्दी भी हो सकती है, तूफान भी हो सकता है। औरत का घर मस्जिद से करीब भी हो सकता है, दूर भी हो सकता है। औरत को मस्जिद में लाने वाला शौहर या महरम हमेशा अवेलेबल हो ये जरूरी नहीं है। बस्ती सारी मुसलमानों की हो ये भी जरूरी नहीं है। बस्ती सारे नेक लोगों की हो ये भी जरूरी नहीं। बस औरतों का 5 नमाजों के लिए मस्जिद में आना ये औरतों के लिए फितने का सबब है। इसलिए शरीयत ने उनके लिए बेहतर ये करार दिया है कि वो अपने घरों में अपनी नमाजें पढ़ें। लेकिन ये मसला हमारे एशिया में लोगों के दिमागों पर ऐसा आ गया है कि गोया औरत का मस्जिद में आना बड़ा गुनाह है। मेरे भाइयों, मस्जिदें मर्दों की जागीर नहीं है, अल्लाह के घर हैं। जो बंदा नमाज पढ़ने के लिए आए पढ़े, जमात हो रही है एक तरफ अपने कोने में इफ्तिदा करेगी, नहीं है तो अपना वजू करके नमाज पढ़ के चली जाए। दिल्ली से मौलाना अमीन साहब अपनी अहलिया के साथ हज से आ रहे, दारुल के मेरे भाई हैं, दारुल में बड़े उस्ताद हैं, तो मुजफ्फरनगर पहुंचे तो फजर का वक्त हो गया। तो गाड़ी रोकी उन्होंने कि फजर की नमाज पढ़ने मस्जिद में गए तो नमाज हो चुकी थी, तो वहाँ वजू करके नमाज पढ़ने लगे। उनके अहलिया भी वजू करके एक जगह नमाज में सहन में पढ़ने लगी, तो इमाम साहब ऊपर से दौड़े आए हैं, औरतों को मस्जिद में क्यों लाए, औरतों को मस्जिद में क्यों लाए? मुफ्ती साहब ने कहा अगर औरत मस्जिद में आई है तो क्या आसमान टूट पड़ा? कहने लगे दारुल देवबंद का फतवा है औरत मस्जिद में नहीं आती। तो मुफ्ती साहब ने कहा कि कौन से मुफ्ती ने, लालू मुफ्ती तो मैं हूँ, दिखा कहाँ फतवा दे, अच्छा हजरत आप तशरीफ लाइए, फिर कहीं जाकर चाय पिलाई। तो मेरे भाई इस मसले को समझो, सही तरीके पर समझो, ये जहन भी गलत है। और ये जो लोग कहते हैं, कुछ लोग हैं कि नहीं औरतें मस्जिद में आकर 5 नमाजें पढ़ें, ये भी गलत। अलबत्ता सुनो, टोरंटो में एक ने मसला पूछा, मैं अपनी बीवी को लेकर तरावी पढ़ने आऊं तो
मैंने कहा बीवी घर पढ़ेगी, तू मस्जिद में पढ़। कहने लगे मैं जब घर नमाज पढ़ने मस्जिद में आऊंगा पीछे वो क्या करेगी अल्लाह जाने। तो मैंने कहा फिर तू उसे लेकर आ मस्जिद, तू भी पढ़ तेरी बीवी को लेकर आ, इससे को प्राइवेट मास्टर के पास जाए उससे तो तू यही लेकर आ। तो ये इस मुल्क के हालात हैं, ये इस मुल्क के हालात हैं। इस मुल्क में बाज घर इतने बड़े बड़े हैं कि तन्हा औरत को घर में छोड़ देना दो घंटे के लिए, मर्द तरावी पढ़ने आएगा तरावी पढ़ के जाएगा, दो घंटे हो दो घंटे में अगर औरत घर में डर गई और मावली हो गई तो इलाज कराते कराते थक जाओ। हमारे यहाँ नो प्रॉब्लम, तमाम महल्ले के मकान एक हैं, सबके दरवाजे खुले हैं और किसी घर में कोई अलग अलग बच्चे हैं औरत हैं, हमारे यहाँ कोई मसला नहीं। लेकिन इन मुल्कों में ऐसे दूर दराज मकान भी हैं, ऐसे घर भी हैं। और मैं अपने दोस्तों से कहता हूँ खासतौर पर कि औरतों को घर में तनहा मत छोड़ो, ये घर बड़े बड़े हैं और घर में बच्चा भी ना हो, तनहा एक औरत हो, खामखा कोई खट खट लेकर खटका हुआ उसका डर घुस गया दिमाग में, डर घुस गया, अब वो इलाज करते करते थक जाओगे नहीं निकलेगा। लिहाजा दिन में तो कोई हरज नहीं, रात में औरतों को घरों में तनहा मत छोड़ो। और ऐसा कोई सरकमस्टेंसेस हो हालात हो और वो बीवी को तरावी में ले आए इन मुल्कों में तो कोई हरज नहीं। वो पूछ रहा है बर्थ कंट्रोल का मसला, ये सवाल नहीं है भाई, ये टॉपिक है, उसके लिए मुस्तकिल एक दिन तकरीर करने पड़े। तालीम हासिल करने की हालत में सूदी कर्ज लेना कहाँ तक सही है? तालीम हासिल करने की हालत में मजबूरी में ये तो कोई मजबूरी की बात नहीं, ये क्या मजबूरी है, ये तो इख्तियारी मामला है। तालीम हासिल करना, दुनिया की तालीम हासिल करना, ये तो अपना इख्तियारी मामला है, इसको आप मजबूरी कैसे करेंगे? मजबूरी इसका है आपको पासवर्ड बनाना है, वो कहना फोटो के बगैर हम नहीं बनाएंगे, तो आप फोटो खींचवाना एक मजबूरी है। आपको गाड़ी लेनी है इंश्योरेंस के बगैर नहीं मिलेगी, तो एक मजबूरी है। लेकिन तालीम हासिल करना ये कौन सी मजबूरी है, और उसके लिए सूद लेना कौन सी मजबूरी है? कोई मजबूरी नहीं। अब ये सवाल ये है कि मजबूरी तो नहीं है मगर पैसे के बगैर तालीम कैसे हासिल करेगा? तो उसका जवाब ये है कि उसका बाप मदद करेगा, उसका खानदान मदद करेगा, आम मुसलमान मदद करेंगे। और मुसलमानों को कोऑपरेट होना चाहिए, अपने बच्चों को सिर्फ दुनिया ही और दीन ही मत पढ़ाओ, दुनिया पढ़ने में भी एक दूसरे की मदद करो, ये दुनिया पढ़ करके भी मुसलमानों ही के काम आएंगे। पता नहीं ये क्या कह नौ शीश पता नहीं क्या, ये मसला तिबले का कुछ पूछ रहा है, मैं नहीं समझता आप लोगों का ये मसला। ये कहता है कि हमने सुना है कि किसी आयत से एडॉप्ट जायज नहीं किया, ये सही है गलत है? जितने लेने हो बच्चे गोद लो, कौन मना कर रहा है? मगर वो हकीकी बेटा बेटी नहीं है, वो अजनबी ही है। और एडॉप्टर अपनी जिंदगी में जो चाहे उसको दे एहसान करे जायज है, मरने के बाद वो वारिस नहीं होंगे, वारिस जो उसके शरीर हैं वही वारिस होंगे। और अपनी जिंदगी में वो जो कुछ एहसान करे उस बच्चे के साथ उस बच्ची के साथ जो कुछ देना चाहे एहसान करना चाहे उसको हक है, लेकिन मरने के बाद वो वारिस नहीं होंगे क्योंकि वो हकीकी बेटा बेटी नहीं है। ये पूछता है कि हराम मॉर्गेज से मस्जिद खरीदना जायज है या नहीं? जब हराम मॉर्गेज से घर खरीदना जायज थी तो मस्जिद खरीदना कहाँ से जायज? ये कहता है कि हराम खाना मना है, उसका बेचना और किसी को देना कैसा है ये भी मना है। हराम खाना मना है, उस हराम को बेचना भी मना है, और किसी को मरी हुई मुर्गी बिल्ली को खिलाना भी मना है। अब मुर्गी मर गई हमारे घर में बिल्ली पली हुई उसको खिलाना भी मना है। हाँ ऐसी जगह पर उस मरी हुई मुर्गी को रख दो कि बिल्ली खुद खा ले,
तो कोई हरज नहीं। बाकी तुम बिल्ली को वो मरी हुई मुर्गी खिलाओ, ये जायज नहीं। नाबालिग बच्चों को जमात नमाज में साथ लेकर क्या ठहरना, क्या ठहरना, ये कहना, ये मसला पूछ रहे हैं कि नाबालिग बच्चे को सबके बीच में अपने साथ खड़ा करना कैसा है? जवाब, एक लाते क्यों उसे? हदीस शरीफ में है, जन्नीबू सिबियानकुम मसाजिदकुम, अपने बच्चों को अपनी मस्जिदों से बचाओ। हदीस शरीफ है, जन्नीबू सिबियानकुम मसाजिदकुम, अपने बच्चों को अपनी मस्जिदों से बचाओ। लिहाजा 7 साल से कम उम्र का बच्चा मस्जिद में नहीं लाना। अब कोई ये कहे कि एक मौके पर हुजूर अपनी नवासी को गोद में लेकर तशरीफ लाए थे और गोद में लिए लिए नमाज पढ़ाई थी, कोई ये हदीस लाए तो उससे कहो तू भी गोद में रख, नीचे क्यों बिठाता है? हुजूर ने तो गोद में लिए नमाज पढ़ाई थी, तू नीचे बिठाता रहो, मैं सब सबों के बीच में बच्चे दौड़ते रहते हैं, उनकी नमाजें खराब करते हैं, तू भी गोद में रख, बीवी सेटिंग कर। और असल बात यह है कि हुजूर बाज काम करते थे मसला समझाने के लिए, मसले की वजाहत के लिए। जैसे हुजूर ने एक मरतबा जिंदगी में एक मरतबा खड़े होकर पेशाब किया है मसला वाजे करने के लिए कि जरूरत में खड़े होकर पेशाब जाइए, कोई मजबूरी, जगह नापाक है बैठा नहीं जाता है, कोई तकलीफ है कमर में बैठा नहीं जा सकता, तो मजबूरी में खड़े होकर पेशाब करना जायज है। इस मसले को वाजे करने के लिए हुजूर ने जिंदगी में एक मरतबा खड़े होकर पेशाब फरमाया। बाल अकल के अधूरे इस हदीस से कहने में खड़े होकर पेशाब करना सुन्नत है। हैं इस मुल्क में ऐसे अकलमंद भी है। इसी तरह से मेरे भाइयों सुनो, हुजूर कभी हैज की हालत में बीवी साहिबा को हजरत आयशा को अपने साथ लिटाते थे मसले की वजाहत के लिए। कुरान में है, वयसअलूनका अनिल महीद कुल हुवा अज़न फातज़िलुन निसा फिल महीद वला तक़रबूहुन्ना, हालत है जो उनके नजदीक मत जाओ। इसकी वजाहत करनी है कि कितना नजदीक जाते हैं, जा सकते हैं, कहाँ से स्टॉप होना जरूरी है। तो हुजूर ने अपने अमल से बताया कि हालत हैज में बीवी साथ लेटे ये कुरान से ममनू नहीं है, कुरान में जो ममानियत है उससे आगे की। अब इसका ये मतलब नहीं है कि हर नौजवान शोहर हालत हैज में बीवी को अपने साथ लिटाए वो जरूर गुनाह में मुब्तला होंगे। दो क्या हदीस में आ रहा है? हदीस में तो मसले को समझाने के लिए आया है कि कुरान की इस आयत की क्या तफसीर है, वो तफसीर करने के लिए आया है। इसी तरीके से मेरे भाइयों, कभी एक औरत है, उसका बच्चा है, अलग नहीं होता, रोता है, चिल्लाता है, परेशान करता है, तो क्या औरत नमाज कज़ा कर देगी? आदमी जंगल में कहीं नमाज पढ़नी है, भेड़िए का डर है, दरिंदे का डर है, चोर उचक्कों का डर है, जूते रखते हैं तो नमाज पढ़ते पढ़ते गायब हो जाते हैं, बच्चा है, डर है, क्या करेंगे? हुजूर ने अमल करके बताया कि इस हालत में बच्चे को उठाए उठाए नमाज पढ़ेगी औरत, उसकी माँ बच्चे को उठाए उठाए नमाज पढ़ेगी, बच्चे को उठाए उठाए जंगल में नमाज पढ़ेंगे। बस इतनी शर्त है कि बच्चा आपका बदन और कपड़े पाक हो, बच्चे का बदन और कपड़े पाक हो। वो एक मानते हैं नेपी कहते हैं डायपर, अगर डायपर के अंदर नापाकी है, अब उस बच्चे को उठा कर नमाज नहीं होगी। बच्चे का बदन और जिस्म और कपड़े पाक हैं तो उठाए उठाए माँ नमाज पढ़ सकती है, जंगल में आप नमाज पढ़ सकते हैं। उस मसले को वाजे करने के लिए हुजूर ने एक मरतबा अमल किया। सुनो कायदा, हुजूर का कोई अमल सुन्नत होता है और हुजूर का कोई अमल मसले की वजाहत के लिए होता है। हम कैसे पहचानें? उसका कायदा यह है कि हुजूर के उस अमल को सहाबा ने अपनाया है तो मसला है। कोई भी अमल करो,
और अगर हुजूर के उस अमल को सहाबा ने उस पर अमल नहीं किया तो समझ लो वो मसला समझाने के लिए अमल सुन्नत नहीं है। देखो सहाबा का 100 साल का जमाना है, 1 लाख से जायद सहाबा हैं, पूरे 100 साल में किसी एक सहाबी ने भी कभी खड़े होकर पेशाब नहीं किए, और हुजूर का ये अमल सहाबा ही रिवायत करते हैं और सहाबा ने उस पर अमल नहीं किया, मालूम ये सुन्नत नहीं है। हुजूर ने ये अमल किसी मसलहत से किया है। सहाबा 100 साल का अरसा गुजर गया, कोई सहाबी छोटे बच्चे को लेकर मस्जिद में नहीं आया और आकर गोद में लेकर उसने नमाज नहीं पढ़ी, मालूम हुआ हुजूर का वो अमल किसी मसले की वजाहत के लिए। और जो अमल हुजूर का सहाबा ने फौरन अपनाया, हुजूर वुजू से पहले मिसवाक करते, हर सहाबी वुजू से पहले मिसवाक करता था, मालूम हुआ हुजूर का मिसवाक करना ये सुन्नत था, इसलिए हर सहाबी मिसवाक करता है। ये कायदा है समझने का कि जो फेल हुजूर का सहाबा ने अपना लिया वो सुन्नत है, और जो फेल हुजूर का सहाबा ने नहीं अपनाया वो हुजूर का फेल बयाने जवाज के लिए। ये कायदा जहन में रखकर समझियो। क्या कह रहे थे एक भाई? चलो बच्चों के सिलसिले में, क्या कह रहे? बच्चों के सिलसिले में बाल गुना के इस्तेमाल करते हैं कि वो सबसे नमाज शुरू हो गई, फिर बच्चे रोने लगे, सवाल है माँ की तकलीफ का, जब नमाज को असर कर दिया इसलिए इस्तेमाल पेश करते हैं बच्चों को मसले में आने में कोई हरज नहीं। वो तो माल आएगी, घर को रखने वाला बच्चे को नहीं तो कहाँ रखेगी। तुम्हारे मुल्क का भी ये कानून है कि बच्चे को घर में तनहा नहीं छोड़ सकते, तो अगर बच्चा छोटा है तो क्या घर में बंद करके जाओगे? फौरन पुलिस आकर बच्चे को ले जाएगी, तो माँ घर में वो लेकर नहीं जाएगी तो क्या करेगी? लेकिन कोई बाप भी लेकर गया? अब तो बाप लेकर आते हैं और मस्जिद में बैल की तरह से छोड़ देते हैं। कोई सहाबी कभी बच्चे को लेकर नहीं आया, और हदीस में ममानियत है कि अपने बच्चों को अपने मस्जिदों से बचाओ, और माएँ ऐसा बच्चा लाती है तो माँ की तो मजबूरी है, उसके घर में उस बच्चे को कोई रखने वाला नहीं है तो कहाँ रख कर आएगी? और घर में तनहा छोड़ कर आएगी, पुलिस उसके आने से पहले उठा जाएगी। देखो इस मुल्क में ये मसले भी, कल मुझे कोई एक बता रहा था कि इस मुल्क में मुसलमानों के 20,000 बच्चे हुकूमत के कंट्रोल में हैं, और वो मालूम नहीं किन किन को दे रखे हैं, और बड़े होकर वो मुसलमान भी रहते हैं या नहीं रहते हैं अल्लाह जाने। ये सूरत हाल जो है ये बच्चों के सिलसिले में ठीक नहीं है। अपने बच्चों की केयर करो, सही तरीके पर हिफाजत करो। देखो मेरे भाइयों, पहले ऐसा होता था कि लड़के की शादी होती थी और बहू आती थी तो 5-10 साल वो सास के निगरानी में रहती थी, और सास उसे बच्चे कैसे पालने हैं, कैसे तरबियत करनी है, सास सिखलाती थी। और अब तो शादी होकर के एक दिन सास के साथ औरतें नहीं रहना चाहती, और कोई तजर्बा बिचारियों को लड़कियों को है ही नहीं। अब बच्चा साल भर में बच्चा हो गया, अब बच्चे को पालना तो आता नहीं उसे। पहले तो सास की निगरानी में रहती थी 10-10 साल तक, तब वो अलग होती थी तो सास बेटी की तरह से उसे सिखलाती थी कि बच्चों को कैसे पाला जाता है। आज का जो सूरत हाल है हमारी, यानी हमारी अब भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुएं हम सास से निगरानी की सीखती हैं, लेकिन इन मुल्कों की सूरत हाल ये है कि कोई बहू सास के पास रहना ही नहीं चाहती। अब ऐसी सूरत में नौजवान लड़की को बच्चे की तरबियत तो आती नहीं, क्या करना है वो नहीं मालूम, तो ऐसी ऐसी हरकतें कर देते हैं कि पुलिस को हाथ डालने का मौका मिल जाता है और बच्चे को उठाया जाता है। इसलिए मेरे भाइयों, इसका ट्रेनिंग कोर्स करो, और इन नौजवान लड़कियां जिनकी शादियां होती हैं उनको शादी से पहले या शादी के बाद बच्चों को कैसे पालना और कैसे रखना ये सिखाओ, वरना हमारे ये सब बच्चे पुलिस के हाथ में जाएंगे। कपड़े के मोजे पर मसा करना जायज है या नहीं? कपड़े के मोजे पर मसा करना जायज है या नहीं? जवाब ये है, जायज नहीं है। जैसा कि काफी अहले अरब ऐसा करता है वो गलत करता है, वो गैर मुकल्लिद अरब है, वो सलफी है, और उसका अमल हुज्जत नहीं है। हुज्जत कुरान और हदीस है, और कुरान और हदीस से जो फिका तैयार हुई वो हुज्जत है।
मेरा या किसी का अमल हुज्जत नहीं, वजाहत की उम्मीद है, कर डाली वजाहत और कितनी करूँ। चलो रोज ये मसला पूछते हैं ना, कहाँ तक वजाहत करूँ, रोज रोज मसले की वजाहत नहीं होती है। एक मरतबा तफसील से समझाया जाता है, बार बार उसको समझाओ तो बड़ा मुश्किल। कब्र में अजाब जिस्म पर होगा या रूह पर, दोनों पर होगा। मैं हंसने की बात नहीं, समझो, कब्र में अजाब जिस्म पर होगा या रूह पर, दोनों पर होगा। आगे उसने कोई पूछा ही नहीं तो मैं क्यों खोलूं आगे, जितना उससे पूछा उसका जवाब है। कब्र में अजाब जिस्म पर भी होगा और रूह पर भी होगा। अब आगे बहुत सारे मसले हैं और ये पूरा टॉपिक है, 2 घंटे का मजमून है, वो इतना आसानी से नहीं समझना। अहलु सुन्ना वल जमाअत का मजहब ये है कि कब्र में अजाब जिस्म और रूह दोनों पर होगा, और ये आधा मसला है। दूसरा आधा क्या है, कब्र में अजाब हरेक को नहीं होता है, गुनहगारों को होता है, पर अल्लाह के नेक बंदों को कब्र में जो राहतें पहुंचेंगी वो भी रूह और जिस्म दोनों को पहुंचेंगी। अब कोई पूछे कैसे, तो ये लंबा मसला है, उसको बयान करने का वक्त नहीं है। बच्चों के बाल काट कर कोई सदका देना चाहिए। जब बच्चा नया पैदा होता है और पहली मर्तबा जब उसका अकीका करते हैं, उस वक्त जो बाल काटते हैं उनके हम वजन चांदी सदका करना मुस्ताहब है। पूरी जिंदगी जब भी बाल काटे हैं उसके बराबर सदका करना, ये कोई शरीय हुक्म नहीं है। जमात के वक्त 3 इमाम मौजूद हो, जमात के वक्त में इमाम मौजूद हो लेकिन उनमें एक बगैर दाढ़ी वाला हो तो उसकी इमामत कैसी। जमात के वक्त 3 इमाम मौजूद हो, माशाल्लाह 3 इमाम मौजूद हो और मुक्तदी एक भी नहीं। जमात के वक्त 3 इमाम मौजूद हो लेकिन उनमें एक बगैर दाढ़ी वाला हो, ये सवाल समझ में नहीं आ रहा है। 3 इमाम कैसे होंगे, दाढ़ी काटने वाले को इमाम बनाना तरावी या फर्ज नमाज में जायज है, तौबा के बाद फौरन ऐसा शख्स को इजाजत देना। मेरे भाइयों, इसमें तरावी और फर्ज नमाज का एक ही मसला है। ये जो तरावी का अलग पूछ रहे हैं, तरावी का अलग कोई मसला नहीं, तरावी और फर्ज नमाज का एक ही मसला है। और वो मसला क्या है वो सब जानते हैं, वो तरावी का पूछ रहा है, फर्ज का जानता है। मैंने जवाब दिया कि तरावी का कोई अलग मसला नहीं, फर्ज और तरावी का एक ही मसला है, और फर्ज का वो जानता है, वही तरावी का मसला है। दूसरा ये पूछता है कि तौबा के बाद फौरन इमामत कैसी है। अगर उसकी तौबा पर मुक्तदियों को यकीन है और इत्मीनान है कि इसकी तौबा सच्ची पक्की है तो तौबा के बाद इमामत कर सकता है, और अगर लोग गैर मुतमईन हैं कि ये तो सिर्फ रमजान रमजान की तौबा है, जैसे अब रमजान रमजान के हाफिज होते हैं, कुरान के रमजानी हाफिज होते हैं, रमजान में कुरान याद है, शव्वाल में कुछ भी नहीं, ऐसा ही रमजान भर के लिए तौबा है, शव्वाल में फिर दाढ़ी मुंडवाएगा। अगर लोगों को ऐसी बदगुमानी है तो उसकी तौबा का असर जाहिर नहीं होगा। क्या कोई शख्स किसी एक इमाम की इख्तिदा के बाद दूसरे इमाम की इख्तिदा में आ सकता है? वो शख्स सिर्फ इसलिए पहले इमाम की इख्तिदा में था क्योंकि उसके ख़ानदान वाले पहले की इख्तिदा के इमाम में थे। ज़रा तफसील फरमा दीजिए, ये भी क्वेश्चन नहीं, ये टॉपिक है और इस टॉपिक को समझाने के लिए 2 घंटे चाहिए। लेडीज़ क्या है, ईद की नमाज का, जुमा की नमाज का और 5 फर्ज नमाजों का एक ही हुक्म है। औरतों के लिए 5 फर्ज नमाजों का जो हुक्म है वही ईद की नमाज का है, वही जुमा की नमाज का है, इनके लिए कोई अलग हुक्म नहीं। न्यूयॉर्क में क़िबला नॉर्थ ईस्ट की तरफ है, अगर किसी में ये मसला, मैंने पहले बताया था कि ये मसला मैं तो समझा ही नहीं हूँ, जो समझते उनसे पूछो। यहाँ तो नॉर्थ ईस्ट साउथ जो कुछ पता ही नहीं चलता, किधर है दुम, किधर है मुंह, किधर है।
شافعی علاقے میں رہنے والے حنفی لوگ شافعی فقہ کہاں تک اختیار کر سکتے ہیں؟ بالکل ایک اینچ بھی نہیں کر سکتے. حنفی اپنے فقہ پر عمل کریں گے، شافعی اپنی فقہ پر عمل کریں گے. اس ملک میں اکثر مسجد سود کے مال سے خریدا جائے، کیا اس میں نماز پڑھنا درست ہے؟ نماز پڑھنا درست ہے، یہ دو مسئلے الگ الگ ہیں. ایک سود کی رقم سے خریدنا وہ مسئلہ الگ ہے، اور وہاں نماز پڑھنا، نماز پڑھ سکتے، نماز ہو جائے گی، نماز چرچ میں پڑھ لو، کیا فرق پڑتا ہے، اللہ کی ساری مسجد نماز پڑھ لیں. اس کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ اگر عمل کثیر کرے گا نماز فاسد ہو جائے گی، اور عمل قلیل کرے گا تو نماز ہو جائے گی. تھوڑا عمل ہے یا زیادہ عمل ہے، اس کی ڈیفینیشن کیا ہے، اس میں مختلف قول ہے. ایک قول یہ ہے کہ اندر پرسن دیکھے کہ یہ نماز میں ہے ہی نکھیل کر رہا ہے تو وہ زیادہ عمل ہے، اور اندر پرسن یہ فیصلہ کرے کہ نہیں نماز پڑھ رہا نماز میں عمل کر رہا وہ تھوڑا عمل ہے. اس پر سارا مدار ہے کہ امام آگے پیچھے ہوتا ہے، ہاتھ میں ہے، یہ ہے وہ ہے، عمل قلیل ہے یا کثیر ہے، اس کا فیصلہ نمازیوں کو کرنا ہے. اگر نمازی یہ سمجھتا ہے کہ یہ زیادہ عمل ہو رہا ہے اس کی نماز اس کے پیچھے نہیں ہوگی. چلیے سوالات ختم ہو گئے. دیکھو سوالات میں سے بہت سے سوال بہت تفصیل طلب ہیں، ان تمام تفصیل طلب سوالوں کو عرب لوگ کہتے، یہ حدیث میں ہے اور یہ عبداللہ میں باز کا فتویٰ ہے، عبداللہ ابن باز کا فتویٰ ہے، یہاں سے ہے. جمعہ کے دن جب عید ہوتی ہے تو عرب لوگ عید کی نماز پڑھتے ہیں، لیکن جمعہ کی نماز نہیں پڑھتے، صرف ظہر پڑھتے ہیں. اس کی تفصیل بتائیے. حنفیہ کا مذہب یہ ہے کہ اگر جمعہ اور عید ایک دن میں اکٹھا ہوں تو شہریوں پر دونوں نمازیں فرض ہیں. عید فرض نہیں، عید تو واجب ہے، جمعہ فرض ہے. شہر کے رہنے والوں پر دونوں نمازیں ضروری ہیں. امام ابو حنیفہ کا یہ فتویٰ ہے، یہ فتویٰ نہیں یہ مذہب ہے. البتہ دیہات کے لوگ جو شہر میں عید پڑھنے آئے ہیں وہ عید پڑھ کر زوال سے پہلے پہلے وہ اپنے گاؤں لوٹ جائیں تو ان کے لیے لوٹ جانا جائے، لیکن جو شہر کے باشندے ہیں ان کو عید بھی پڑھنی ہے جمعہ بھی پڑھنا ہے. یہ حنفیہ کا مذہب ہے. عرب بھائی کیا کہتے ہیں اور کیا کرتے ہیں اور ان کا کیا فتویٰ ہے چھوڑو، آپ حنفی ہیں، اپنے امام کے مسلک پر عمل کریں. یہ فرما رہے کہ ایک مسجد میں دو مرتبہ جمعہ دو مرتبہ عیدین پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے ہیں؟ جواب ہے کہ نہیں پڑھو گے تو کیا کرو گے؟ یہاں کہاں اتنی مسجدیں ہیں اور تم سڑک پر کیسے صفیں لگا دو گے؟ نہیں پڑھو گے دو مرتبہ کیا کرو گے؟ ہمارے ملک میں یہ مسئلہ ہی نہیں. ہمارے ملک میں بے شمار مسجدیں ہیں، اور اگر مسجد میں نماز بھی بڑھتے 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 روڈ بلاک ہو گیا، ٹریفک رک جائے گی، حکومت کچھ نہیں بولے گی، نماز ہو رہی ہے نماز. آپ کے یہاں یہ نہیں ہے، لہٰذا یہ اس ملک کی مجبوری ہے. یہاں جو ہے وہ دو جماعت کے لیے اس لیے سوال کوشچن کرتے، پچھلی دفعہ بھی ایسا کیا ہے تاکہ ایک جماعت والے چونکہ دو خطبہ دیں گے، ایک جماعت والے جو کریں گے وہ انگلش میں خطبہ دیں گے، عربی میں کوئی خطبہ نہیں، اور دوسری جماعت والے عربی میں خطبہ دیں گے. اب وہ دکھائیں گے کہ آئیں گے. سمجھ گیا. مولانا یہ فرما رہے قاری صاحب کہ یہاں دو جماعتیں ہوتی ہیں آپس کے اختلافات کی بنیاد پر، وہ اختلافات چاہے دینی ہوں، چاہے کمیٹی کے ہوں، چاہے دنیاوی ہوں، اس بنیاد پر دو جماعتوں کی اجازت نہیں. جگہ کی مجبوری، ویدر کی مجبوری تو جائز ہے. یہ جو دنیاوی اور دینی اختلاف ہے اس کی وجہ سے دو یا زیادہ جماعتیں کرنا ہرگز جائز نہیں. چلو بھائی کھانا کھاؤ، پیچھا چھوڑو، چلو. نعم نعم.